तेलुगु वॉरियर्स और कर्नाटका बुलडोजर्स की टीमें आमने सामने आज के इस Karnataka Bulldozers versus Telugu Warriors. Sudeep, captain Karnataka Bulldozers. Akhil Akineni, captain Telugu Warriors. Who's going to call for the toss? Yeah. Akhil Akineni won the toss. Telugu Warriors won the toss. So we have the captain here. So Akhil, what do you think? We're going to bowl first. We've been backing our batting a lot. So we'll just go with our confidence and bowl today. Well, this is the team, the Telugu Warriors, Kerala. So here also the same pattern have been, and this is the Karnataka Bulldozers. स्थानीय टीम हैदराबाद की त्योहार का माहौल पर्व। पारी का पहला ओवर फाइनल क्षेत्र में बॉल को प्लेस किया, बॉल बाउंड्री लाइन के बाहर निकल गई 4 रनों के लिए। The line and length, as we have been talking. And the first one on the leg, no protection, pick up a boundary. It has a little bit of line, drive it and go past the mid-off, pick up a boundary. Last over was very productive. Well, this one played square. There's a big chase, but the ball wins. Picked up a boundary on the last ball. Away from the right-hander. बॉल को पुल किया, इस बार बाउंड्री लाइन के बाहर 6 रनों का इशारा आएगा अंपायर अक्षय मराठे का। साथ कौन है इस वक्त? बिल्कुल ठीक फरमाते हुए आप। यहाँ पर इतनी दूर से जज करना रोशनी के अंदर उतना आसान नहीं होता। और जो राशिद, यहाँ पर तारीफ करनी होगी सीसीएल के आयोजकों की, जिन्होंने प्लेइंग कंडीशन में रेफरल सिस्टम रखा है। shot delivery, pull away and straight to fielder, gone. Caught and lovely caught. First gone for the तो सुनहरा मौका है, करना केवल इतना है, टेलीफोन करना है। इस बीच में मिडिल विकेट क्षेत्र में बॉल को खेल दिया, 6 रनों के पहचान है। इसी बीच अगली गेंद डांसिंग डाउन द ट्रैक और क्लियर करते हुए इस बार बाउंड्री को 4 रन के लिए। This one played straight. Is it that? Does it go over? Goes again. Has he cleared it again? Yes, this one rather easily. This one is played and there's a fielder there. Misses it. Be seen, has it gone over the rope? The catches have been dropped. Some difficult. एक और आक्रामक स्ट्रोक गैप ढूंढते हुए और इस बार 4 मिलेंगे। दिलचस्प होगा, इस बात की गारंटी है। और एक बार फिर से गेंद पर कोई नियंत्रण नहीं और विकेट कीपर का भी कोई नियंत्रण नहीं गेंद पर। एक और चौका और इस बार लंबा हेड मिड विकेट क्षेत्र में। अंपायर के इशारे का इंतजार। 1 लाख रुपए दिस टाइम इनसाइड आउट फॉर द मैक्सिमम ओवर द कवर्स बाउंड्री फॉर 6। Well, needs to be seen. And he has played it. There's a fielder underneath. Has it gone over? It's gone for another 6. Everything. Right here. I think the secret behind their energy is their undying love for you, Pranita. And of course, love for cricket. As a 4 or a 6, she's getting really nervous. So I can see that you're also really, really pumped up. And so while you were growing up, what inspired these 6s and 4s? Because the more they hit, I'm going to be cheering, and that's my energy. But I just hope we catch up and chase that score. That's great. Let's hope they do that and keep up the energy. Runs. Tries it once again. Has he got it again? It seems it's gone miles into the crowd. What an over it has turning out to be for Sharma. He 150 completed by the Karnataka side. And this has been an over to remember. Most expensive over of the match. It's seen 30 runs coming from it. And look at this bowling analysis. Joshi, 4 overs. He had bowled 9 dot deliveries. Warriors didn't expect. Oh, this is another big one. Into the stand. Second tier. It's a huge. Well, plays it and just goes straight to the fielder. Big wicket coming for them at this moment.
This is करके इस समय मौजूद हैं, काफी निराश। बहुत ही बढ़िया शॉट, एक्स्ट्रा कवर क्षेत्र में, बॉल बाउंड्री लाइन के बाहर निकल गई 6 रनों के लिए। 5 गेंदें इस पारी की, सीधे बैट से खेला हुआ स्ट्रोक, बॉल लॉन्ग ऑफ क्षेत्र में, बाउंड्री लाइन के बाद गेंदों के ऊपर 50 रन पूरे किए हैं। 150 से 200 रनों तक इस बीच में 6 रन मिलेंगे। फुल टॉस पर लिया, सीधे बैट से खेला हुआ स्ट्रोक, बहुत ही जोरदार तरीके से यहां पर कर्नाटका बुलडोजर्स ने 209 रन बना लिए हैं 2 विकेट के नुकसान पर। निश्चित रूप से एक बेहद ऐतिहासिक दिन। played of Pradeep, and look at that scorecard. Pradeep remained not out on 82 from 56 deliveries. Sudeep got out early on 11, but then came Sharma. He smashed 9 for 2. 210 is the target, and look at the bowling analysis. अगर वो 70 से 90 रनों के बीच में बनाने में सफल रहते हैं तो निश्चित रूप और इस बार गैप ढूंढते हुए कवर पॉइंट के बीच में से गेंद, सूरज चेहरा निश्चित रूप से दर्शाता है। और यहाँ पर एक अटपटा स्ट्रोक, लेकिन 4 रन भी फाइनल क्षेत्र में 4 रन के लिए। अच्छी गेंद थी, थर्ड मैन क्षेत्र में गैप ढूंढते हुए, और गेंद, और इस बार बेहतर कनेक्शन, मैक्सिमम इनटू द ग्राउंड फॉर 6। बॉल को कार्तिक पर फिर से कदमों का इस्तेमाल, फिर से बेहतर कनेक्शन नहीं, लेकिन और इस बार गेंद अच्छी थी, चूक गए बल्लेबाज और विकेट की। जोशी 16 के व्यक्तिगत योग पर 10 गेंदों का सामना किया है। बाबू ने 18 रन बनाए हैं 9 गेंदों के ऊपर। पारी के 3 ओवर्स के पश्चात 36 रन। आक्रामक स्ट्रोक, गेंदबाज के सर के ऊपर से रॉकेट की रफ्तार से गेंद सीधे करके उस बार 4 रन के लिए। और क्या यहां पर आते ही कमाल किया है? जी हां, शांति से नहीं बैठ सकते, इस तरह की अशांति की जरूरत, शॉर्ट डिलीवरी और उसको ट्रीटमेंट देते हुए। जोशी अभी आउट होकर के पवेलियन लौटे हैं। बॉल को खेला मिडिल क्षेत्र में बहुत ही जोरदार के साथ। राव गेंदबाजी के मोर्चे पर आक्रामक स्ट्रोक, और एक बार फिर से मैक्सिमम हासिल करते हुए, ये तो बहुत आक्रामक स्ट्रोक, लॉन्ग ऑन के ऊपर से जबरदस्त, एक दफे के बाद फुल टॉस, पहली गेंद पर जोरदार स्वागत 6 रन के साथ। And this one gone high, has it, there's a fielder underneath, and they picked up a wicket. मजबूत कर पाएंगे, कभी भी नहीं छोड़ रहे थे। अगली गेंद वेल कनेक्टेड दिस टाइम एंड गेटिंग मोर रन्स। फुल टॉस लेकर गैप ढूंढते हुए कवर पॉइंट के बीच में से गेंद जाती हुई। Up till now is Karnataka Bulldozers got 209 for 2 in 20 overs, and what a chase by Telugu Warriors. पूरी ताकत के साथ स्ट्रोक को खेला 4 रनों के। कवर क्षेत्र में फील्डर मौजूद है, कोई गलती नहीं की, तीसरा झटका लगा। बाहर की तरफ जा रहे थे तो उन्होंने बल्लेबाज को थोड़ा, And just a single. Now this one in the air, is there an opportunity? Oh well, this is going to be a big blow for the Karnataka. This is going to be a big blow. Telugu Warriors, this is, well, that's the scorecard. 2 set batsmen back into the dugout. 2 overs cost him just 17 runs. Well, this is a big hit. This is a big one. First delivery, low full toss. And Ashwin. तेलुगु वॉरियर्स का रन औसत केरला स्ट्राइकर से बेहतर हो जाएगा। बॉल थर्ड मैन क्षेत्र में बाउंड्री लाइन के बाहर निकल गई। And hit it again, hit it very. Look at the strength, look at the flow. First of all, you're looking stunning as well. Oh, Parvati, I'm so sorry. I think the Telugu Warriors just hit a 6. I was very much into sports, my whole family was, and
Okay. I don't think. That's another 6. I think I picked out par with the other wrong time. No, it's very. I think not lucky for. के मैदान पर अक्सर नहीं. शॉट गेंद. ओह जबरदस्त. मैक्सिमम. तेज इन दोनों ने राहत की सांस ली होगी, लेकिन राहत की सांस यहां पर गेंदबाज को नहीं लेने देंगे. उत्तेजनापूर्ण इस समय स्थिति. बहुत ही जोरदार शॉट 4 रनों के लिए. विकेट भी नहीं. देखिए जो अच्छा खेलेगा बैक टू द बॉलर. परिणाम उसी को मिलेगा. यहां तो मजाक और मजाक ही चलता हुआ और उसको यहां पर इस तरह से लुटता हुआ देख रहे हैं. इनसाइड आउट. एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री के बाहर. जा अगली 2 गेंदों पर. लॉन्ग ऑन पर सिंगल मिलेगा. डबल के लिए पलटते हुए और इस बार तो रन आउट करने में कामयाब. 2 रन यहां पर मिलते हुए, लेकिन जीत हासिल होती हुई कर्नाटका को. और इस तरह से कर्नाटका ने भी क्वालिफाई किया और इस तरह से तेलुगु वॉरियर्स ने भी क्वालिफाई किया. लेकिन वो आश्वस्त हैं. दोनों ही टीमें पहुंच चुकी हैं सेमीफाइनल में. ना तुम हारे ना हम जीते. जीत हुई क्रिकेट की और जीत हुई खेल की. आसानी के साथ निकाल ले जाएंगे, लेकिन कार्तिक ने बहुत ही शानदार गेंदबाजी की. पारी का अंतिम जो कि बेहद दबाव में आ गई थी, उस दबाव से निकलते हुए 5 रनों से जीत दर्ज की और सेमीफाइनल में अपना स्थान पक्का कर लिया. और बड़ा सवाल यहां पर ये मनोज